बालेश्वर रेल दुर्घटना स्थल पर जाकर स्थिति का जायजा लिया है। उन्होंने राहत और बचाव कार्यों की समीक्षा भी की। श्री मोदी ने स्थानीय अधिकारियों, आपदा राहत बलों के कर्मियों और रेलवे अधिकारियों से बातचीत की। उन्होंने दुर्घटना से मुख्य सचिव और स्वास्थ्य मंत्री से भी बातचीत की। प्रधानमंत्री ने उन्हें घायलों और उनके परिवारों को हर प्रकार की सहायता उपलब्ध कराने का निर्देश दिया। वे फकीर मोहन मेडिकल कॉलेज तथा अस्पताल में भर्ती घायल पीड़ितों से भी मिले और उनका हालचाल जाना। प्रधानमंत्री ने कहा कि दुर्घटना के लिए जिम्मेदार लोगों को सजा दी जाएगी। हर प्रकार की जांच के निर्देश दिए गए हैं और जो भी दोषी पाया जाएगा उसको सख्त से सख्त सजा हो, उसे बख्शा नहीं जाएगा। मैं उड़ीसा सरकार का भी, यहाँ के प्रशासन के सभी अधिकारियों का, जिन्होंने जिस तरह से इस परिस्थिति में अपने पास जो भी संसाधन थे लोगों की मदद करने का प्रयास किया। क्षेत्र के युवकों ने रात भर मेहनत की है। मैं इस क्षेत्र के नागरिकों का भी आदरपूर्वक नमन करता हूँ कि उनके सहयोग के कारण ऑपरेशन को तेज गति से आगे बढ़ा पाए। इससे पहले श्री मोदी ने नई दिल्ली में रेल दुर्घटना के संबंध में स्थिति की समीक्षा के लिए एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की। इसमें प्रभावित लोगों के बचाव, राहत और चिकित्सा के पहलुओं पर चर्चा की गई। दक्षिण पूर्व रेलवे के अनुसार दुर्घटना में 261 लोगों की मृत्यु हो गई है और लगभग 1000 लोग गंभीर रूप से घायल हैं। इस बीच इस रेल मार्ग पर कई विशेष और एक्सप्रेस रेलगाड़ियों का परिचालन स्थगित कर दिया गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने दुर्घटना पर गहरा दुख व्यक्त किया है और घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की है। प्रधानमंत्री ने मृतकों के निकट परिजनों के लिए प्रधानमंत्री राहत कोष से 2-2 लाख रुपए की अनुग्रह राशि और घायलों को 50,000 रुपए देने की घोषणा की है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि मृतकों के निकट परिजनों को 10-10 लाख रुपए, गंभीर रूप से घायलों को 2-2 लाख रुपए और मामूली रूप से घायलों को 50,000 रुपए अनुग्रह राशि दी जाएगी। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने आज सवेरे दुर्घटना स्थल पर स्थिति का जायजा लिया। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री M.K. स्टालिन ने बालेश्वर रेल दुर्घटना में मृतकों के परिजनों को 5 लाख रुपए और घायलों के लिए 50,000 रुपए देने की घोषणा की। संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने बालेश्वर में हुई रेल दुर्घटना पर संवेदना व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि इस